अरे भाई हाय गाइस, दिस इज आकी एंड यू आर वाचिंग आकीडी हॉट पिस्टन्स यूट्यूब चैनल। तो गाइस, आज मैं आपको स्टंट राइडिंग की दुनिया की एक खतरनाक टीम की स्टंट राइडिंग ट्रिक्स दिखाने वाला हूं। ये जाबा स्टंट के खिलाड़ी मैसूर कर्नाटका से बिलोंग करते हैं। सो प्लीज वेलकम वन एंड ओनली टीम LSI। सो गाइज, ये है टीम LSI और ये है शादाब LSI और ये है मुइन LSI और ये है आलम LSI। सो ये एक्चुअली LSI का फुल फॉर्म जो है वो लेजेंडरी स्टंट INC है। ये टीम को लगभग 5 साल हो गए फाउंड हो गए और इन्होंने लगभग बहुत सारे स्टंट शोज़ किए हैं ऑल ओवर इंडिया में, और KTM के साथ भी इन्होंने स्टंट शोज़ किए हैं बहुत सारे, और बहुत सारे दूसरे ब्रांड्स के साथ भी टाई अप करके स्टंट राइडिंग को प्रमोट किया है। सो ये जो स्टंट राइडिंग होती है ये नॉर्मल बाइक में हायर लेवल वाली स्टंट राइडिंग पॉसिबल नहीं है, इसके लिए बाइक को मॉडिफाई करवाना पड़ता है। सो देखते हैं इन्होंने अपनी बाइक्स को कितने प्यार से और कैसे मॉडिफाई करवाया है। सो इसका एक आपको क्लोजअप दे देता हूं मैं। तो गाइज, ये है टीम LSI के स्टंट बाइक्स। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये है KTM RC 200 और ये बिल्कुल भी लुक वाइज नहीं लग रही है कि ये एक स्टंट बाइक है। इसको बहुत ही प्यार से मॉडिफाई किया हुआ है। सो फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या क्या छोटे मोटे मॉडिफिकेशंस किए गए हैं स्टंट राइडिंग के लिए। सो सबसे पहला मॉडिफिकेशन है वो है हैंडल बार। ये हैंडल बार KTM ड्यूक 200 का है। एक एक्स्ट्रा फुट पैक उन्होंने लगाया है मॉडिफाई करके। आप थोड़ा सा बाइक के पीछे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे एक्स्ट्रा फुट पैक दिखेगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये एलन की बोल्ट सिस्टम वाला फुट पैक है। अगर आप स्टंट राइडिंग नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको खोल के घर पे भी रख सकते हैं और एज ए नॉर्मल बाइक भी चला सकते हैं। बड़ा सा स्पॉकेट जिसकी मदद से इसमें व्हीलीज आप बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं और बाइक का पावर आपको ऐसा लगेगा कि आपकी बाइक में बहुत ज़्यादा पावर आ गया है। बहुत एडवांस स्टंटिंग के लिए फॉर एग्जांपल आप लोग देख सकते हैं, ये है इसको कहते हैं टैंक डेंट। स्टंट राइडिंग की लैंग्वेज में कहते हैं टैंक डेंट। मतलब ये बहुत सारे एडवांस लेवल स्टंट राइडिंग के लिए, स्टंट्स के लिए ज़रूरी होता है, जैसे कि हाई चेयर व्हीली, हाई टावर व्हीली या फिर बहुत सारे एडवांस ट्रिक्स इसकी मदद से किए जाते हैं। तो ये मॉडिफिकेशन बहुत ज़रूरी होता है एडवांस स्टंट राइडर बनने के लिए या फिर एडवांस स्टंट आपको परफॉर्म करने के लिए। अगर आप बाइक के पीछे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे व्हीली बार आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे व्हीली बार लगा हुआ है। ये हैंड ब्रेक आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे एक हैंड ब्रेक को इन्होंने इंस्टॉल किया है जिसका कनेक्शन यहाँ से पाइप से होते हुए पीछे जाता है। और आप लोग देख सकते हैं ये डिस्क प्लेट पर 2 कैलिपर लगे हुए हैं, एक सामने बाइबर का और एक पीछे भी बाइबर का कैलिपर लगा हुआ है। सो इनकी मदद से ये जो है हैंड ब्रेक का सेटअप कंप्लीट होता है। फॉर एग्जांपल स्कूटर्स में आपके पास हाथ के पास ब्रेक होता है, तो उसी तरह स्टंट बाइक्स में आपको हाथ के पास ब्रेक एक्स्ट्रा आपको बनवाना पड़ता है। सो उसको बोलते हैं हैंड ब्रेक। सबसे बढ़िया मॉडिफिकेशन है इसमें वो है फ्री फ्लो एग्जॉस्ट, जिसकी मदद से ये बाइक स्टंट राइडिंग और स्टंट शोज़ में धूम मचाती है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा इस बाइक का फ्री फ्लो एग्जॉस्ट का लाउडेस्ट साउंड। सो चेक आउट। और गाइज, ये है होंडा डियो। इसको भी फुल्ली मॉडिफाई किया हुआ है स्टंट राइडिंग करने के लिए। इसको काफ़ी हल्का इन्होंने बनाया है और लगभग अंदर का पूरा सामान, हेडलाइट वगैरह जो भी यूज़लेस पार्ट्स है स्टंट राइडिंग के लिए जो कंपलसरी नहीं है, उसको इन्होंने निकाल दिया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसमें भी इन्होंने ड्यूक 200 का हैंडल बार इंस्टॉल किया हुआ है और हायर लेवल स्टंट्स के लिए यहाँ पे इन्होंने एक हैंडल माउंट किया हुआ है। इसको कहते हैं कट सीट। इन्होंने ये इंस्टॉल की हुई है और एक्स्ट्रा फुट पैक्स हैं। ये फुट पैक्स रिमूवेबल हैं, आप लोग देख सकते हैं। आपको जब भी स्टंट राइडिंग प्रैक्टिस करनी है आप ये फुटरेस्ट इंस्टॉल करो और स्टंट राइडिंग प्रैक्टिस करो। और गाइज, ये है आलम LSI की बाइक KTM ड्यूक 200। आप लोग देख सकते हैं इसमें और RC 200 में ऑलमोस्ट 80% सिमिलर मॉडिफिकेशन हुए हैं। बस कुछ कुछ मॉडिफिकेशन के मामले में ये ड्यूक 200 थोड़ी बहुत अलग है RC 200 से। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें जो व्हीली बार का यूज़ हुआ है, इसमें जो है सॉलिड एल्यूमिनियम पीस को इन्होंने व्हीली बार पर इंस्टॉल किया है। जब भी आप व्हीली करते हैं और ये पार्ट ग्राउंड को टच होता है, रोड को टच होता है, तो स्पार्क्स निकलते हैं। इससे काफ़ी मज़ेदार मज़ा आता है स्टंट करने के दौरान। और जो दूसरा मॉडिफिकेशन जो चेंजेस है वो है ये
फाइबर बुश का इन्होंने इस्तेमाल किया है फुटरेस्ट पे। फॉर एग्जांपल आपकी बाइक क्रैश भी होएगी तो आपकी बाइक को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचेगा और ग्राउंड को भी ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचेगा। और तीसरा जो मॉडिफिकेशन है वो है ये क्रैश केज, इसको बोलते हैं क्रैश केज। ये आपकी इंजन को सेफ रखता है क्रैशेस से। स्टंट राइडिंग में तो क्रैशेस होते रहते हैं, तो ये पार्ट बहुत ही ज़रूरी है और इसके ऊपर भी फाइबर बुश लगा हुआ है ताकि आपकी बाइक भी सेफ़ रहे और ग्राउंड भी सेफ़ रहे। तो गाइस, टीम एलएसआई के बारे में मैंने आपको थोड़ी सी जानकारी दे दी और उनके स्टंट बाइक मॉडिफिकेशन सेटअप्स आपको दिखा दिए। और अभी शुरुआत करते हैं इनके ख़तरनाक स्टंट राइडिंग की। तो चलिए स्टंटिंग स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, कैसा लगा आपको टीम एलएसआई का ये खतरनाक बाइक स्टंट्स? पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करो। अगर आप लोग टीम एलएसआई को फॉलो करना चाहते हैं, शादाब एलएसआई, मोइन एलएसआई और आलम एलएसआई को फॉलो करना चाहते हैं, तो इनका जो भी इंस्टाग्राम आईडी रहेगा मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो जाओ जल्दी से फॉलो करो।
तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो, लाइक शेयर कमेंट करके बता दो। अगर आप लोगों का कुछ भी सवाल है तो नीचे कमेंट जरूर करो, और साथ ही साथ एक से बढ़कर एक स्टंट्स और धूम धड़ाक वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करो, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लेके आता रहूँगा। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद।